ये लाल रंग कब मुझे छोड़ेगा, ये लाल रंग कब मुझे छोड़ेगा, मेरा गम कब तलक मेरा दिल तोड़ेगा, ये लाल रंग कब मुझे छोड़ेगा। किसी का भी लिया नाम तो आइया तू ही तू, किसी का भी लिया नाम तो आइया तू ही तू, ये तो प्याला शराब का बन गया ये लहू, ये लाल रंग कब मुझे छोड़ेगा। पीने की कसम डाल दी, पीऊंगा किस तरह, पीने की कसम डाल दी, पीऊंगा किस तरह, ये न सोचा तूने यार मैं जीऊंगा किस तरह, ये लाल रंग कब मुझे छोड़ेगा। चला जाऊं कहीं छोड़ के मैं तेरा ये शहर, हाँ चला जाऊं कहीं छोड़ के मैं तेरा ये शहर, ना तो यहाँ अमृत मिले पीने को ना जहर, ये लाल रंग कब मुझे छोड़ेगा, मेरा गम कब तलक ओ मेरा दिल तोड़ेगा, ये लाल रंग कब मुझे लीजिए। किसका खून है ये? खून नहीं, शराब है, दवा समझ के पी लीजिए। किसके लिए? अपने लिए। हम किसके लिए हैं? जिंदगी के लिए। आपको जीना है अपने लोगों के लिए, उन किसानों के लिए जो आपका भगवान मानते हैं, उन मजदूरों की खातिर जिनकी जिंदगी का सहारा और कोई नहीं, अपनी जागीर के लिए, अपने खानदान के लिए। तुम्हारे लिए नहीं है ना? करण, छोटे सरकार। हम करण से फिर छोटे सरकार हो गए। हाँ, हमारा नाम तुम्हारे दिल से निकला और तुम्हारे गले में अटक गया। तुम कब तक अपने आप को धोखा देती रहोगी? ये किसान, ये मजदूर तुम्हारे तो लाए हुए हैं हमारी जिंदगी में। हम जानते हैं, तुम्हें मालूम है तुम्हारा स्थान हमारे जीवन में क्या है। इसीलिए तो कह रही हूँ, आप पी लीजिए। तुम पागल हो,
जब हम तुम्हारी तस्वीर के सामने नहीं पी सके तो तुम्हारे सामने कैसे पी सकते हैं? हम इतने कमजोर नहीं हैं। कभी तुम्हारे कहने पे शराब छोड़ देंगे, कभी तुम्हारे कहने पे शराब पी लेंगे। इस मिटते हुए शरीर में पहाड़ जैसा दिल है। मैं जानती हूँ, इसलिए तो कह रही हूँ। आप चाहें भी तो आप बुज़दिल और कायर नहीं बन सकते। कायर? कायरी और बहादुरी तुम क्या जानो लता? ये तो हमसे पूछो जिनकी कायरी से बरसों दोस्ती रही है और बहादुरी से नई नई मुलाकात हुई है। कायर तो सिर्फ जीने के लिए जीता है, लेकिन जिनके पास दिल होता है ना, वो प्यार के लिए जीते भी हैं और प्यार के लिए मरते भी हैं। सरकार, आप सब्र रखिए। मैं हाथ जोड़ती हूँ, आप डॉक्टर की सलाह मानिए और पी लीजिए। हम एक सवाल करें, जवाब मिलेगा? तुम्हें हमारी इतनी फिक्र क्यों है? हम बताते हैं तुम्हें। तुमने हमसे प्यार किया, हमें अपने दिल में जगह दी, इसीलिए तो सोचा तुमने तुम्हारी भी कोई जगह है हमारी जिंदगी में, तुम्हारा भी कोई हक है। हम पर इनकार कर सकती हो इससे? जैसे तुम जवाब नहीं दे सकती, हम शराब नहीं पी सकते। लता, बात इतनी है, तुम ना नहीं कह सकती, हम हाँ नहीं कह सकते। छोटे सरकार, आप इसी तरह। लता, इंसान का जीवन एक पेड़ की तरह होता है। पेड़ पैदा होता है, उगता है, बड़ा होता है, जब आसमानों को छूने लगता है गिर जाता है, मर जाता है। यह समझ लो, हमारा जीवन भी एक पेड़ की तरह है। बस इंतजार है तो सिर्फ उस दिन का जब हम... बस कीजिए, बस कीजिए। जाने से पहले हमारी एक बात सुन लो। हमारी आखिरी सांस तक हमारे दिल के दरवाजे तुम्हारे लिए खुले रहेंगे। सुना है करण के बारे में कोई खत आया है शहर से? हाँ, सूरज ने लिखा है उसकी सेहत दिन पर दिन गिरती जा रही है। ओह, हम तो आपके आंसू देखकर ये समझे थे शहर से कोई दूसरी खबर आई है। शमशेर, तुम इंसान नहीं जानवर हो। आपका बेटा झूठे? पाको मत। करण की भलाई की ओट लेकर तुम्हारे मन में जो उल्टा सीधा आया तुम करते रहे। प्यार उसकी जिंदगी था और तुमने उसके प्यार को एक जल्दी सीधा बना दिया। चीखो नहीं रानी माँ, और अपने आंसू पहुंच दो। करण इतनी आसानी से नहीं मरेगा, ना शराब के लिए और ना प्यार के लिए। तुम क्या जानो प्यार किसे कहते हैं? यही सवाल हम तुमसे पूछते हैं माँ। तुम्हें क्या मालूम प्यार क्या होता है? हाँ? नमस्ते छोटे सरकार। बताइए। वो नहीं आएगी, जानते हैं। तुम्हारी दीदी में बड़ा घमंड है, बड़ा गरूर है, बड़ा अभिमान है। इसी अभिमान के तो हम कायल हैं, वरना... लता, एक बार सिर्फ हमें कह दो, तुम कभी हमारी नहीं हुई, कभी हमें अपना नहीं समझा। छोटे सरकार, पूरन काका, तुम नहीं समझते। हमारा कसूर सिर्फ इतना ही है ना कि हम उससे प्यार करते हैं। एक बार, सिर्फ एक बार वो हमसे कह दे कि वो हमसे प्यार नहीं करती तो हम पी भी लेंगे, जी भी लेंगे।
अगर जिएंगे तो किसके लिए? किसके लिए? और क्या कहा उन्होंने? तुम नहीं समझते पूरन काका, वो एक बार, सिर्फ एक बार कह दे वो हमसे प्यार नहीं करती, फिर हम पी भी लेंगे, जी भी लेंगे। अच्छी बात है, उनके जीने के लिए यही शर्त है तो मुझे मंजूर है। माँ, भैया से कह दो मुझे वो रिश्ता मंजूर है। ये आन के आन में तुझे क्या हो गया? कुछ नहीं माँ, तुम इस शादी के लिए हाँ कह दो, फौरन हाँ कह दो। इस ब्याह से कई लोगों का भला होगा माँ, कई लोगों का भला होगा। मैंने तो सोचा था मैं तुम दोनों को अपने साथ घर ले चलूंगी, मगर वो तो अब हो नहीं सकता। बेटा, तुम भी मेरे साथ घर चले चलो ना। जो होना था वो तो हो गया, जो बाकी है उसे भी हो जाने दो। छोटे सरकार, ब्याह के बाद मैं किसी और की हो जाऊंगी। मैं ही नहीं रहूंगी, फिर मुझे दिए हुए उन वादों की कैद क्यों? आपकी जिंदगी बहुत कीमती है, उसे एक मुर्दा वचन पे कुर्बान न कीजिए। लता। मौसी सुनो, छोटी सरकार। लक्ष्मी, लता से कहो हम आए। जी। दीदी, जा रही है, दुल्हन को जल्दी बुलाइए। शीला दुल्हन को नीचे बुला रहे हैं। लता कहाँ है? अभी वे लक्ष्मी साहब उधर गई। कुछ ही देर बाद तुम हमसे बहुत दूर हो जाओगी, हमेशा हमेशा के लिए। मुझे आशीर्वाद दीजिए। भगवान तुम्हारी दुनिया खुशियों से भर दे, तुम्हारी मांग में संदूर चांद और सितारों की तरह चमके। ये आंसू नहीं है पगली, एक बुझते हुए दिल की प्रार्थना है, एक जाते हुए मुसाफिर की आखिरी दुआ है।
तुम क्यों परेशान होती हो? परेशानी की बात तो हमारे लिए है। इस बेशरम को हम अपने घर की बहू कैसे बनाएं? शादी नहीं हो सकती। उठो बेटा, उठो। हमें ये रिश्ता करके अपना मुंह काला नहीं करना। हट जाओ। आप क्या कह रहे हैं? आप ये क्या कह रहे हैं? मैं कह रहा हूँ श्रीमान कि हमारा बेटा आपकी बेटी के काबिल नहीं। आपकी बेटी का चाहने वाला बाहर खड़ा है। अपनी बेटी से कहिए कि उसे बेदी पर लाकर बिठाए और वरमाला उसी के गले में पहनाए। आप ये कैसे कैसे शब्द मुंह से निकाल रहे हैं? मैं तुम्हारी बेटी की करतूतें अपनी आंखों से देख कर आई हूँ। इधर बेदी पर पुरोहित बुला रहा था और बाहर वो अपने प्रेमी के साथ मुलाकातें कर रही थी। अरे इसके चाहने वाले तो बड़ी बड़ी गाड़ियों में आते हैं, बड़े बड़े महलों में रहते हैं। मैं कहता हूँ श्रीमान, औलाद को जन्म देने से ही आदमी बाप नहीं बन जाता है। औलाद के चाल चलन का भी ख्याल रखना चाहिए। कहीं ऐसा अजी तुम चुप भी रहो। ऐसे लोगों के मुंह नहीं लगाना चाहिए। चलो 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 उठो इससे तो अच्छा होता कि तुम जहर खा के मर जाती। हमने 1000 दुख सहे तुम्हारे, एक सुख भी देख लेते तो क्या बुरा होता। तुमने ठीक कहा भैया, लेकिन जिसने खुद सुख नहीं देखा वो दूसरों का सुखी क्या करेगी? मुझे अब मालूम हुआ, बुझे हुए दिए से दूसरा दिया जलाया नहीं जा सकता। बादल खेतों पर बसते तो चारों तरफ हरियाली हो जाती है, मगर चट्टानों पर बसते तो घास का एक दिन का पैदा नहीं होता। दोष सारा मेरा है। मैंने अपने आप को चट्टान बना लिया था। प्यार जैसे मोती के लिए नहीं, अहंकार जैसी मिट्टी के लिए, जिसे मैंने स्वाभिमान जैसा ऊंचा नाम दे रखा था। लेकिन ये बात मैं समझी तो कब समझी, जब इतनी देर हो चुकी है। किस काम की, इस चूड़िया किसकी है? किस लता का जोड़ा? ना ना लता ना, सुहा की कोई भी चीज मत उतारना। ये आप क्या कह रही हैं? जा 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 मुझे ना अब याद आ, जा मुझे ना अब याद आ, ओ मुझे भूल जाने दे जा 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 मुझे ना अब याद आ। उजड़ा महल ये वीरानों की तरह, उजड़ा महल ये वीरानों की तरह, इसमें फिरूं मैं दीवानों की तरह, अनजानों की तरह, बेगानों की तरह। जा जा मुझे ना अब याद
जाने दे, जा जा। तुम चाहती क्यों नहीं हो? हम उस मकाम पर पहुंच चुके हैं जहां से आदमी को आगे अकेला जाना पड़ता है। तुम्हें अपने रास्ते पर अकेला जाना होगा। हमें अपने रास्ते पे मैं भी आपके साथ चलूंगी। हमारा पीछा मत करो। तुमने जिंदगी को दूल्हा बनाया, हम मौत को दूल्हा बनाने जा रहे हैं। और अब हमें कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं रोक सकता। छोटी सरकार, तुम भी नहीं। छोटी सरकार, तुम भी नहीं। छोटी सरकार, छोटी सरकार, छोटी सरकार, छोटी सरकार, छोटी सरकार, छोटी सरकार। न जाओ और देखो हमारा तमाशा। अभी मालूम होगा, अभी तुम्हें मालूम होगा। जिस शान से हम जीते थे, उसी शान से हम मर भी सकते हैं। मर भी सकते हैं। लता, जिन्हें शीशे जोड़ने नहीं आते उन्हें शीशे तोड़ने का कोई अधिकार नहीं है। हमने तुम्हारी जिंदगी में दखल नहीं दिया। तुम हमारी जिंदगी में दखल मत दो। छोड़ दो हमें यहाँ अकेला। जाओ, चले जाओ अपने दूल्हा के पास। मैं अपने दूल्हा के पास ही तो आई हूँ, अपना घमंड छोड़कर, गरूर छोड़कर, अभिमान छोड़कर, स्वाभिमान छोड़कर। लता, तुम प्रेम नगर में सिर्फ जिंदगी दुल्हन हो सकती है करण, मौत नहीं। लता, तुम हमारी, मेरी दुल्हन